होए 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 होए, कतई जहर मौसम। और इस जहर मौसम के बाद लगने वाला तगड़ा सा जाम। बस यही खासियत है अपनी दिल्ली की। तो हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू द चैनल। फिर से मोटो ब्लॉगिंग आफ्टर ऑफिस। आज मौसम कुछ सही सा हो गया। सही क्या, अच्छा हो गया। और ख़तरनाक मैंने इसलिए बोला, जहर मैंने इसलिए बोला मौसम को, क्योंकि बारिश होने के बाद लगता है जाम और हो जाती है उमस अगर हवा नहीं चलती तो वही कुछ हाल मौसम का हो रहा है। कुछ ठंडा ठंडा, कुछ गरम गरम। कोई नहीं, फिर भी ठीक है यार। थोड़ा बहुत इस तरीके का मौसम रहना चाहिए। बादल रहते हैं और धूप नहीं लगती, तो अपना राइड वाइड सही हो जाती है। अभी मैं कल दोपहर में निकला था कुछ काम से, और धूप भी बड़ी तेज़ निकली हुई थी, तो मैंने अपने फ़ोन में ही मैप लगा लिया था। अब गर्मी इतनी होने की वजह से फ़ोन हो गया हीट और स्विच ऑफ। रूट मेरे को पता नहीं, तो बड़े ड्रामे। मेरे पास एक पानी की बोतल पड़ी हुई थी ठंडी ठंडी बैग में, तो उस पानी की बोतल के ऊपर फ़ोन को रखा। ओहो, अपने को तो पेट्रोल लेना था। ये तो गड़बड़ है गई बातों बातों में। तुमने चुराया जिया। किंग गैस निकालूं, आगे मत बढ़ा दियो। चलो भाई, बड़ी लंबी लाइन लग रही है आज तो। भैया 1000 का एक्स्ट्रा पी मैम। नॉर्मल होगा। चलो नॉर्मल डाल दो फिर। 1000। बाद में नहीं निकलने के बाद में वो निकलेगी जो अब डालना दो जीरो देखिए वैसे। क्या वो आज है नहीं क्या एक्स्ट्रा? नहीं, पानी से ना उसकी एसटीबी को दिक्कत आ गई। अच्छा अच्छा। दिक्कत आगे वाली में आई है, तो फिर एक से कनेक्ट है ना सीरीज वाले। हाँ हाँ हाँ, ये तो है। यही देखिए ना, तो उससे दिक्कत आ गई है। पावर की मार्केट जैसे नई गाड़ी है ना, ज़्यादा हो गई। हाँ एवरेज मेंटेनेंस भी अच्छा रहता है। हाँ, सही देती है एवरेज। चलो जी, धन्यवाद। हाँ, तो भाई आज पावर नहीं मिला, अपने को नॉर्मल से ही काम चलाना पड़ेगा। कोई बात नहीं, पेट्रोल तो चाहिए। जाम जाम जाम, बारिश के बाद लगने वाला जाम, दिल्ली की खासियत। जगह दे दे थोड़ी सी। अच्छे, ए भैंस की आँख, थोड़ा सा साइड लगा लेता है यार। छपाक मारता है। क्या विषम। भैया कैमरे की बैटरी में तो आ गई है दिक्कत, लग रहा है, क्योंकि ये तो कैमरा ऑन करते ही 2 डंडे, अब साला एक ही रह गया, बंद हो जाएगा थोड़ी देर में। तो हो सकता है मोटो ब्लॉगिंग अपनी बीच में ही छूट गया, तो उसके लिए क्षमा प्रार्थी हूँ दोस्तों। बाकी गोप्रो पे स्विच होने का मन तो हो रहा है, लेकिन अभी बजट अलाउ नहीं कर रहा।
इसको मैं फिर एस जे कैम को एज अ सेकेंडरी कैमरा यूज़ करूँगा। उसको अपना नॉर्मल ब्लॉगिंग के लिए यूज़ करेंगे और गोप्रो को करेंगे मोटो ब्लॉगिंग के लिए यूज़, क्योंकि उसमें ऑडियो वीडियो सब बढ़िया मिलेगी। ये बंदा भी शायद अपने ही ऑफिस में है, मैंने ऐसा लगता सी। ये जो ऐप आप देख रहे हो ये वही है जिसके थ्रू मैं प्राइजेज़ या अवार्ड्स जीतता हूँ। तो इसको आप बाइक राइड पे भी यूज़ कर सकते हो। काफ़ी फ़ायदे हैं, सही है। इसमें कॉइन्स मिलते हैं वो भी आपको काफ़ी ज़्यादा मिल जाते हैं। तो मैं भी डेली चैलेंजेस ले ही लेता हूँ। इस टाइप तो अभी थोड़े से ही हुए हैं, 4200 ही हुए हैं लगभग। बाकी कोई नहीं, अभी घर पहुँच के अपना वॉकिंग स्टार्ट करेंगे, फिर इसे कर देंगे 12 से 15,000, क्योंकि वो तो अपने को तो डेली खींचना ही है यार। हाँ जी, तो एक चीज़ और दिखाना चाहूँगा बाइक में। ये जो बटन आप देख रहे हो ये बटन हो चुका है ख़राब। अभी ये इस टाइम ऑन है, चल रहा है, बट इसको मैं ऑफ़ करके ऑन करूँगा तो नहीं चलेगा। ये वाला बटन नीचे वाला ये तो बिल्कुल ही ख़राब हो गया, इसका तो कोई यूज़ ही नहीं है। ये भी ठीक से काम नहीं कर रहा है, इसको बीच में रोकना पड़ता है बटन को तब जाके ये काम करता है। तो इसको अब करवाना पड़ेगा भैया चेंज, नहीं तो अपना हैज़ार्ड सिस्टम बंद पड़ा रहेगा। इसकी जगह कुछ और बटन ऐसे लगवाने पड़ेंगे जो यार लॉन्ग टाइम तक चले। मैंने वो देखा है, एक्चुअली मैंने देखा है कि जो रेसर्स होते हैं ट्रैक पे, जो बाइकें यूज़ होती हैं उसमें आपने देखा होगा यहाँ पर बटन लगे होते हैं 3 कलर के। तो मैं सोच रहा हूँ वो वाले ही बटन लगवा लूँ, थोड़े कॉस्टली पड़ेंगे बट ये है कि वो लॉन्ग टर्म के लिए हो जाएंगे, जल्दी जल्दी ख़राब होने का चक्कर नहीं। ये भी अगर मैं खाली इसको ही परचेज़ करने जाऊँ तो ये भी करीब 150 रुपये का पड़ेगा, 150 से 200 रुपये का। और है क्या इसमें, कुछ भी नहीं, और ख़राब इतनी जल्दी हो जाता है। वारंटी कुछ मिलती नहीं इसकी। बाकी जो हैज़ार्ड सिस्टम लगा है उसकी 1 साल की वारंटी है, सिमटेक का है। तो अभी 1 साल तो नहीं हुआ, बाइक लेने के 15-20 दिन बाद ही मैंने लगवाया था, तो टाइम तो उसका बहुत है, वो ठीक चल रहा है। अभी आप देख भी सकते हो ब्लिक हो रही है, तो उसको चेंज करने की तो ज़रूरत है नहीं, बस ये अपना स्विच ही चेंज करना पड़ेगा। चलो जी, कॉइन भी पूरे हो गए अपने 23 कॉइन। अब अपने स्टेप पूरे करेंगे घर पहुंच के। मौसम तो ऐसा हो गया, हाँ सुबह इतना सही मौसम हो गया था जैसे पता नहीं कितनी बारिश होगी, और यार 10-11 बजे तक ही इतनी तेज़ धूप, और फिर अचानक से फिर बादल बने और बारिश। मतलब इस बार तो भगवान जी ने खतरनाक ही खेल खेल रखा है। ओ, अपने को जाना है लेफ़्ट लेफ़्ट लेफ़्ट, थोड़ा सा लेफ़्ट निकल पाएंगे क्योंकि वहाँ से अपने बजरंगबली पास में पड़ते हैं। हाँ, जय बजरंगबली महाराज। सबको आशीर्वाद देना, मेरे व्यूअर्स को आशीर्वाद देना, कृपा बनाना, और सब्सक्राइबर जल्दी से बढ़वाना। एटलीस्ट अपने 1000 सब्सक्राइबर तो हों। तो भाई लोग सब्सक्राइब कर दिया करो यार, आप लोगों के सपोर्ट से ही अपना चैनल ग्रो करेगा। शो सम लव एंड सपोर्ट to your channel हनी गुप्ता ऑफिशियल। तो भैया क्योंकि बैटरी लग रहा है ख़त्म होने को है, अगर ख़त्म हो जाएगी तो उसके लिए मैं कुछ नहीं कर पाऊँगा, ख़त्म ही हो जाएगी वो तो इसीलिए पहले ही मैं आपको बता दे रहा हूँ कि कैमरा अपना चलते चलते ही बंद हो जाएगा।
बाइक को लीन करने में बड़ा मज़ा आता है यार। बस थोड़ा सा कॉन्फिडेंस लूज़ होता है इनमें। इसके जो टायर थोड़े पतले हैं और MRF के टायर हैं थोड़े हार्ड होते हैं। 130 सेक्शन के टायर हैं इसमें, मतलब पीछे वाला जो टायर है 130 सेक्शन का है। 150 देती कंपनी तो ज़्यादा अच्छा होता और कॉन्फिडेंस आता, और C8 या पहली के देते तो ज़्यादा ठीक रहता। सॉफ्ट कंपाउंड होते हैं, ये थोड़ा सा हार्ड कंपाउंड है। कोई बात नहीं, जब अपना पीछे वाला टायर घिस जाएगा तो उसको चेंज करवा लेंगे और 150 सेक्शन का ही टायर डलवाऊँगा और पिरेली या मेटजेलर डलवाऊँगा, जिससे कि ग्रिप और अच्छी मिले। और आगे भी इसमें 100 है तो वो भी मैं 110 डलवा लूँगा, 110 मतलब। टायर तो यार मोटे मोटे देने चाहिए। ये देखिए कितने सारे फ्लैग, बिकॉज 15 अगस्त आने वाला है। अपना फ्लैग तो रेडी है लगने के लिए, बट लग रहा है शायद गंदा पड़ा है, तो उसको भी क्लीन करना है। खुद ही करूँगा उसको तो मैं क्लीन। चलो वही चल तो गई भाई बैटरी। थोड़ा सा और है अपना। थोड़ा सा खींचते हैं बाइक को। आई नो ट्रैफिक है, बट ध्यान से खींचेंगे। ये तो चलिए दोस्तों, भीड़ भाड़ वाला इलाका और अपना घर आने वाला है, तो मिलते हैं एक नए ब्लॉग में बहुत ही जल्दी। तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपना ध्यान रखिए। चलिए बाय।